तो कैसे हो गेमर्स। मैं गेमिंग में फिर से आप लोगों का स्वागत करता हूँ। मेरे वीडियोस पर आजकल बहुत अच्छे व्यू जा रहे हैं। मुझे लगता है मैं बहुत ही आगे बढ़ने वाला हूँ। ये भी मिल गया। अबे यार मिल गया भाई। कोई बात नहीं, करते हैं और बड़ा होने का पूरी कोशिश करते हैं। अगर आपको अमीर बनना है और इस छोटे से बालक को सारा चीज़ खिलाना है तो आपको रफ्तार बढ़ानी पड़ेगी, जिससे कि ये सारा चीज़ खाकर बहुत ही लंबा हो जाए। और इसे फंसाना पड़ेगा ऐसे। ये देखो, एक फंस गया, एक की जान चली गई। और ये भी लगता है नहीं नहीं नहीं, 1 मिनट। अगर जल्दी जल्दी लंबा होना है तो साइड में चलो, इन लोगों से दूर, इस महफिल से दूर। एक मिनट, 1 मिनट। हाँ चलिए, अपनी रफ्तार बढ़ाते हुए। ये मिल गया स्नैक का दोस्त। स्नैकों की दुनिया की बादशाह मिल गया, बादशाह। ये आखिरकार मैं भी बड़ा हो ही गया। ये भाई, ये मुझे डर भी लग रहा है कि भाई कैसे इसे रफ्तार से खाया जाए, इसलिए थोड़ा सा धीमा भी करना पड़ रहा है मुझे अपनी रफ्तार को। फाइनली अब मैं इसे मार के खाऊंगा, क्योंकि इसे मार के खाने में बहुत मज़ा है। ये मिल गया भाई। कहाँ जा रहा है बे? चलिए इसे खा लेते हैं पहले। ये है जो बादशाह है, और बादशाहों की मैं ले लेता हूँ।